अरे वो कारीगर साहब ले रहे तो हवा चली ना, हवा से ऊपर कौन है कारीगर साहब है? कारीगर ना तो भाई बस कदम लेकर कारीगर लेगा लेगा तो नहीं क्या बोलेगा? तो ही मिलेगा। इन चित्रों में ऐसे ही होता है बोलने वाले में। मिठाई ना होते नहीं जाएगा। क्या 150 रुपया लाई चीज में हिंदा दे इनाम के चक्कर में 150 रुपया की था तो 150 रुपया की है। फोल्डिंग वाली होती है, इनमें ताने देख रही है कितनी बेकार हल्की फुल्की होती है।